एक जमाना था जब पीसीएल को आईपीएल से बेहतर कहा जाता था। आज प्लेयर ऑफ द मैच को हेयर ड्रायर का इनाम मिल रहा है। रिजवान ने ठोके 150 रन, जेम्स विन ने 110। मैच फुल पैसा वसूल, लेकिन फोकस चला गया इनाम पर। एक हेयर ड्रायर। कमेंट्स में लोग बोले, अब रोटी मेकर देना। टीम को किराए पर चलाया जा रहा है। फैंस 5000 और सुरक्षाकर्मी 6700। ईसीबी ने पीसीएल को अब बैन कर दिया। सिर्फ आईपीएल को मिली छूट। पीसीएल कैसे बना क्रिकेट का मीम शो? जानिए पूरी कहानी सिर्फ आरंभ न्यूज पर। न्यूज जहां है, आरंभ वहां है।